हेलो गाइस, नमस्कार। स्वादिष्ट रूपी चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे वेज सूप। ये सूप सर्दी, खांसी और जुकाम में बहुत ही फायदा करता है और इसे बनाना बहुत ही आसान है। ये सूप बहुत ही कम समय में रेडी हो जाता है। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। तो चलिए फटाफट से बनाते हैं। वेज सूप बनाने के लिए यहाँ पर हम लेंगे 1 बड़ा चम्मच तेल, 5 बारीक कटी हुई लहसुन की कलियां, आधा चम्मच पिसा हुआ अदरक और 1 बारीक कटा हुआ प्याज। अब इसे थोड़ी सेकंड तेज आंच पर भून लेंगे। प्याज को ब्राउन नहीं करना है, बस थोड़ी सेकंड भूनना है। अब इसमें डालेंगे आधा बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च, 4 चम्मच स्वीट कॉर्न और 1 बारीक कटा हुआ गाजर। अब इसे 1 मिनट भून लेंगे। अब इसमें डालेंगे 4 कप पानी। अब इसे अच्छे से मिला देंगे। इसे हम 5 मिनट उबालेंगे। आप इसमें सोया सॉस और चिली सॉस भी डाल सकते हैं, इससे इसका टेस्ट और भी ज्यादा बढ़ जाएगा। 5 मिनट बाद इसमें डालेंगे 4 चम्मच बारीक कटा हुआ पत्ता गोभी, आधा कप कॉर्नफ्लोर। अब इसे अच्छे से मिला देंगे। इसमें हमने 2 चम्मच कॉर्नफ्लोर को आधे कप पानी में मिक्स किया है। सूप गाढ़ा हो चुका है। अब इसमें डालेंगे 1 चम्मच काली मिर्च पाउडर और 2 चम्मच स्प्रिंग ऑनियन। अब इसे मिला देंगे। अब लास्ट में डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। अब इसे अच्छे से मिला देंगे। सूप तैयार हो गया है, इसे निकाल लेंगे। एकदम बढ़िया वेज सूप बनकर रेडी है। तो कैसी लगी आज की ये हमारी रेसिपी? अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।